हेलो एवरीवन। और आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू और प्याज कली की सब्ज़ी। जो मोटा वाला डांठा के जैसा प्याज रहता है उसका सब्ज़ी मैं बनाने जा रही हूँ। और उसके लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई गर्म करके सरसों के तेल को 2 टेबल स्पून मैंने सरसों का तेल डाला है और उसमें मैं डाल दी हूँ 5 फोरन। 5 फोरन के साथ साथ ही मैं आलू भी डाल दूँगी, क्योंकि आलू मेरा लाल होगा और 5 फोरन भी उसके साथ साथ लाल हो जाएगा। क्योंकि 5 फोरन को यदि हम लोग लाल कर लेते हैं तो फिर आलू फ्राई करने के बाद फिर आलू फ्राई करते समय 5 फोरन मेरा जल जाएगा। तो इसलिए मैं 5 फोरन और आलू को दोनों को एक साथ डाल दे रही हूँ। और दोनों को आप लोग देख ही पा रहे हैं, यहाँ पे आलू मेरा कितना सुंदर फ्राई हो गया है। और यहाँ पे एक कटे हुए प्याज को मैं डाल दी हूँ। प्याज को मैं स्लाइस काट ली हूँ और प्याज मैं इसमें डाल के प्याज को भी भून रही हूँ। और मुझे कोई भी सब्ज़ी लाल नहीं करना है, सिर्फ आलू को ही मैंने लाल कर लिया है। और क्योंकि प्याज कली पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है और प्याज कली काफ़ी जल्दी पक भी जाता है और थोड़ा सा सख्त ही रहता है। ज़्यादा गला देने से फिर वो मैशी हो जाएगा तो वो सब्ज़ी हम लोगों को पसंद नहीं आएगा, इसलिए। और यहाँ पे आधा टमाटर मैं काट के डाल दे रही हूँ सब्जी में। टमाटर आप लोग अपने इच्छा अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि खट्टा किसको कितना पसंद है ये आप लोग के ऊपर डिपेंड करता है। और यहाँ पे प्याज कली को भी मैंने डाल दिया है। यहाँ पे 250 ग्राम शायद मेरा प्याज कली है, उतना परिमाण मुझे नहीं पता है, लेकिन प्याज कली को भी मैंने डाल दिया है। वो भी आप लोग अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और यहाँ पे काश्मीरी मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर मैंने डाल दिया है। और आप लोग यदि तीखा खाना पसंद करते होंगे तो आप लोग देगी मिर्च या कच्चा मिर्च डाल ही सकते हैं। मेरे घर में कच्चा मिर्चा या देगी मिर्च पसंद नहीं किया जाता है, मतलब तीखा नहीं कोई पसंद करता है, इसलिए मैंने नहीं डाला है। और यहाँ पे मैं डाल दी हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट, जो मैं घर में बना के स्टोर करके रखती हूँ। जब भी मेरा वीकली मतलब सब्जी आता है तो मैं अपना मतलब जो अदरक लहसुन होता है उसे मैं सप्ते में जितना मेरा लगता है उस अकॉर्डिंग मैं अपना बना के फ्रिज में रख देती हूँ 1 सप्ते का। और उस अदरक लहसुन के पेस्ट को मैं सब्जी में यूज़ करती हूँ। तो वही अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने समान समान ही अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। और यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा कम था, क्योंकि प्याज के सब्जी में मसाला कुछ भी मैंने नहीं डाला है। तो यहाँ पे अदरक ऑप्शनल है, अदरक डालना चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो लहसुन ही ठीक है। लहसुन भी सिर्फ डाल के बनाया जा सकता है इस सब्जी को। और अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने थोड़ा ज़्यादा डाला है, क्योंकि सब्जी में आप लोग देख ही पा रहे हैं थोड़ा मसालेदार सब्जी मैं बना रही हूँ। और यहाँ पे सब्जियों को मैं ढक ढक के भून रही हूँ, और ये ढक के भूनने से बहुत अच्छा भून भी जाता है और काफ़ी अच्छा टेस्ट भी होता है। और हाई फ्लेम में कभी नहीं भूनना चाहिए सब्जियों को। आप लोग देख पा रहे हैं कि सब्जी मेरा कितना सुंदर भून रहा है। और कच्चा स्मेल, मसालों से जो कच्चा स्मेल आता है वो कच्चा स्मेल जाने तक हम लोग सब्जी को मतलब भूनेंगे। और पूरा सब्जी मेरा अच्छी तरह से भून चुका है, तेल भी छोड़ चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी। आप लोग को रोटी से खाना है तो आप लोग वैसे भी उतार सकते हैं ढक ढक के पका के, लेकिन मुझे चावल के साथ इसे सर्व करना है, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है। क्योंकि मैं इसे थोड़ा सा माखा माखा उतारूंगी, मतलब लपटवा सब्जी जिसको बोलते हैं उसको। और यहाँ पे धनिया पत्ता भी मैं डाल दी हूँ। धनिया पत्ता भी ऑप्शनल है, क्योंकि घर है तो कभी रहता है कभी नहीं रहता है सारे सामान, तो हर चीज़ ही ऑप्शनल है। आप लोग का अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं हो तो भी वैसे ही सिर्फ हल्दी मिर्चा डाल के भी बनाया जा सकता है, या प्याज जो मैं काट के डाली थी वो भी नहीं हो तो भी बनाया जा सकता है। क्योंकि घर में कभी कुछ रहता है कभी नहीं रहता है। और यहाँ पे सब्जी मेरा बनके तैयार हो गया है, आप लोग देख ही पा रहे हैं कितना सुंदर सब्जी बना है। ओके बाय फ्रेंड्स, खाइए खिलाइए और अपना अनुभव शेयर करिए।